सर सर वेंटिलेटर में हाई प्रेशर अलार्म शो हो रहा है। हाँ चलो देखते हैं। हाई प्रेशर अलार्म देने का कुछ मुख्य कारण होता है, जिसमें पहला इंक्रीज एयर रेजिस्टेंस, हवा को जाने में अवरुद्ध उत्पन्न होना, जैसे कि ब्रोंकोस्पाज्म हो सकता है ना। एयर वेव में म्यूकस प्लग हो तो आसानी से हवा नहीं जा पाता है ना। ईटी ट्यूब या वेंटी सर्किट है ना, किंक हो गया हो, मुड़ गया हो, इस कारण से हवा आसानी से नहीं जा पाती। सिक्रेशन बहुत ज़्यादा आ रहा है लेकिन सेक्शनिंग प्रॉपर नहीं हो पाएगा तो ऐसा अलार्म आएगा। नेक्स्ट, अगर पेशेंट कफ कर रहा है, ईटी ट्यूब को बाइट कर रहा है ना। कुछ डिजीज़ कंडीशन है जिसमें लंग्स प्रॉपर एक्सपेंड नहीं होता, लाइक पल्मोनरी एडिमा, न्यूमोथोरेक्स, ARDS, या अगेंस्ट फाइट कर रहा है तो हाई प्रेशर का अलार्म आएगा। तो ये सब कारण रहता है, लेकिन आपके पेशेंट में हाई प्रेशर के कारण है ना इंक्रीज्ड एयरवे सिक्रेशन है, प्रॉपर सक्शन कीजिए। ओके सर, आई विल डू इट।